एवरीवन। तो आज हम करने वाले हैं द न्यू सैमसंग गलेक्सी नोट 10 की अनबॉक्सिंग। ये यूरोपियन से मॉडल है, ठीक है। तो अभी इसका बॉक्स है, अब हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। ये पीछे आपको स्ट्रिप नज़र आ रही होगी जिस पर लिखा हुआ है यूरोपियन से यूज ओनली। अच्छा जी, तो बॉक्स की अब हम अनबॉक्सिंग करेंगे। अब दिखाएंगे आपको कि इसके अंदर क्या क्या आता है। तो लेट्स ओपन द बॉक्स। सबसे पहले बॉक्स खोलते ही हमें मिलता है एक बहुत ही खूबसूरत हैंडसेट द गैलेक्सी नोट 10 विद अ मेगा बैग, जो कि बहुत ही खूबसूरत बैग है और इस फ्रंट एंड बैग से बहुत ही खूबसूरत सेट है। और अब हम इसका बाकी बॉक्स ओपन करते हैं। अच्छा जी, बॉक्स ओपन करने के बाद हमें मिला एक सुपर फास्ट चार्जिंग अडेप्टर, एक डाटा केबल और एक KG की हैंड फ्री जो कि सैमसंग के साथ आती है। और उसके साथ साथ एक बहुत ही खूबसूरत मोबाइल द सैमसंग गैलेक्सी नोट 10। इसके अलावा सैमसंग की एक ओरिजिनल OTG जो कि बहुत ही हाई क्वालिटी और अच्छी स्पीड से ट्रांसफ़र करने वाली है। अगली वीडियो में हम इसका रिव्यू करेंगे। सो सब्सक्राइब टू आवर चैनल, प्रेस द बेल आइकन so you never miss the update when we upload the next video. Thanks for watching this video and wait for the next video.